बड़ा मस्त आ रहा है, वो उसको पहली बार खिला रहा है। यार क्या हाल है, देखिए मेरे साथ मेरी इधर आओ, देखिए क्यूट सा फ्रेंड, इधर आओ। बड़ा मजा आया इसके साथ, फर्स्ट टाइम न्यू एक्सपीरियंस किया गया है, अपने हाथ से खिलाया गया, ये तो खिला दिया, मुझे थोड़ा डर लगा लेकिन बाद में कंफर्टेबल हो गया। इधर आओ। हाँ मजा आ गया यार, फ्रंट से लेकर दिखाता हूँ। खिला खिला खिला। ये मोर को फीडिंग भाई, तो पास कितना सुंदर लग रहा है, क्यूट लग रहा है, पास कितना सुंदर लग रहा है। हाथ पे खाली ना बेटा, पार्टी मरचा खिला दो, मरचा। अरे नहीं तीता लगेगा, खिला खिला जल्दी जल्दी, अरे खिला दो। हाँ पागल हो, अरे खिलाओ जी, पागल हो, वो चिड़िया खाते हैं, कुछ नहीं हुआ। अरे खाओ, खिलाने के लिए बैठे हैं। बैठे रहो बैठे बैठे रहो, खुद डर रही है, तुम क्या डरोगे? हाथ से हाथ से ट्राई कर, हाथ से। अरे यार खिला दियो तो कुछ नहीं होता, पकड़े हाथ में, पकड़े रहो, पकड़े रहो, अरे पकड़े रहो ना, कुछ नहीं होगा। अरे यार ना सही चांस था। अरे इधर हम खिलाएगा, अरे नहीं मारेगा यार। एक और मिर्चा लेके आओ, फेंको मिर्चा उसमें, मेरे पास है, इधर आओ, अब हम कम खिलाएंगे। ऑटो जल्दी इधर आओ, अब हम खिलाएंगे। भाई हम भी कितना प्यारा है यार भैया, एक मिर्चा देंगे। लो ये खिला दो, ये हाँ हाथ पे रख के खिला देना, कुछ नहीं होगा। लो कलर है बड़ा मस्त आ रहा है, वो उसको पहली बार खिला रहा है। अरे पकड़े लो, कुछ नहीं होगा यार, ले लो, पकड़ लो। अरे भाग तेरी तो ज्यादा वो बना ले, गोला बना और छोटा कर लो, कुछ नहीं होगा। अबे गोला बना लूं, पकड़े ना, छोड़ना नहीं, पंच मार के छोड़ रही है। फोटो लो, फोटो ले। सेफ्टी देखते हुए काम कर रहा है। सेव बर्ड सेव एनिमल, यही कॉन्सेप्ट हम लोग का ना, सेव बर्ड सेव एनिमल। वो पालतू है यहाँ की, तो वो मोर थी पालतू। कहाँ पालतू मीन्स की यहाँ अक्सर ही आती होगी, जिस लोग पहचानते हैं उसको अच्छे से। अच्छा है ना, नहीं आते तो मिस कर जाते हैं ये चीज़, ये तो मिस करते, लेकिन वो फर्स्ट टाइम जो एक्सपीरियंस है यार, वो कभी नहीं किए हैं और ना ही जल्दी मिल पाएगा। नए साल में नया चीज़। देखो गिलहरी भी खा रही है साथ में, देख कितना क्यूट है यार ये। डर भी रही है।
डरा रही है। कितने कितने टाइप की बर्ड है यार। ये बड़ा क्यूट है यार, ये चीज़ बड़ा सही है। तो गाइस यार बड़ा मज़ा आया, पहला एक्सपीरियंस था, फर्स्ट टाइम एक्सपीरियंस ऐसा कुछ किया, वो भी इतना पास से। डर रहा था मैं भी, वो भी डर रही थी, लेकिन अलग अलग ही चीज़ था वो। हम लोग आए थे ये खाने, बड़ा ही टेस्टी मिलता है यहाँ पे। ना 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 वहाँ नहीं है। तो बड़ा ये बड़ा टेस्टी आलू दम आलू सब जो भी है, तो इससे वो बड़ा दिन बाद मौसम भी ऐसा सुहाना हुआ है, तो खाने आ गए हम लोग। और देखें यहाँ पे यार जो मोर को देखते हैं ना, मुझे जो फोटोग्राफी का पहले नशा चढ़ा कर फ़ोटो लिया यार। फिर यहाँ कुछ लोगों ने बताया कि नहीं कुछ दीजिए खा लेगी, तो फिर खाया खिलाया गया, बड़ा मज़ा आया हम लोग को। तो हम लोगों से पिछला वीडियो मैंने डाला था सेव बर्ड सेव एनिमल, उसी पे ही मैंने ये उसी को सोचते हुए वीडियो में डाल रहा हूँ कि सेव बर्ड सेव एनिमल। यार कितना सुंदर है यार वो चीज़ कहाँ मिलेगी देखने को, यहाँ मिलती है तो लोग इज्जत नहीं करते उस चीज़ की। ठीक है, अगर आपके पास भी ऐसा कुछ अगर कहीं दिखता है तो उसकी प्लीज़ केयर कर, उसको संभाल के रखें। ठीक है, कहीं अगर कुछ कोई गलत कर रहा है तो उसको रोके। ठीक है, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री राम।